हेलो दोस्तों, जीके के नया पार्ट लेके आए हैं हम। आज का पहला क्वेश्चन है, सबसे बड़ी आंखें किस स्तनधारी प्राणी की होती है? उसका आंसर है हिरण। अगला क्वेश्चन है, विद्युत प्रेस का आविष्कार किसने किया था? तो विद्युत प्रेस का आविष्कार हेनरी सीले ने किया था। ये मोस्ट टाइम पे दोस्तों हर बार पूछा जा रहा है क्वेश्चन। चलिए अगला है, डॉक्टर, चित्रकार, शिल्पकार आदि के द्वारा उपयोग किए जाने वाले कैल्शियम सल्फेट का लोकप्रिय नाम क्या है? दोस्तों यहाँ पे नोटिस दिया गया है कि कैल्शियम सल्फेट, कैल्शियम सल्फेट आएगा तो प्लास्टर ऑफ पेरिस। ओके। चलिए अगला क्वेश्चन, निम्न में से आग बुझाने वाली गैस कौन सी है? तो सबको पता होगा, कार्बन डाइऑक्साइड। चलिए आगे, भारत का कौन सा राज्य एशिया की अंडे की टोकरी के नाम से जाना जाता है? तो दोस्तों आंध्र प्रदेश है, जो एशिया की अंडे की टोकरी के नाम से जाना जाता है। अगला क्वेश्चन है, मुर्गियों की सबसे खतरनाक बीमारी कौन सी है? तो दोस्तों मुर्गियों की सबसे खतरनाक बीमारी रानीखेत, ये मुर्गियों की सबसे खतरनाक बीमारी है। चलिए दोस्तों आगे अगला क्वेश्चन है, गरीबों की गाय के नाम से किसे जाना जाता है? गरीबों की गाय के नाम से किसे जाना जाता है? आंसर है बकरी। अगला क्वेश्चन, सबसे विषैली मछली कौन सी है? तो पाषाण जो मछली है सबसे विषैली होती है। अगला क्वेश्चन है, जनसंख्या का अध्ययन क्या कहलाता है? जनसंख्या का अध्ययन डेमोग्राफी कहलाता है। दोस्तों ये मोस्ट टाइम पे क्वेश्चन है, डेमोग्राफी कहलाता है। अगला क्वेश्चन, आम का वानस्पतिक नाम क्या है? आम का वानस्पतिक नाम है मैगी फेरा इंडिका, मैगी फेरा इंडिका। चलिए अगला क्वेश्चन, विटामिन सी का सबसे अच्छा स्रोत क्या है? विटामिन सी का सबसे अच्छा स्रोत आंवला है।